ଯେତେବେଳେ ଅଚ୍ୟୁତ ମହାପୁରୁଷ ଏଠାକୁ ଆସିଥିଲେ ଏଇ ଚୌକି ବଟକୁ, ସେ ଏଇ ଗଛ ମୂଳରେ ତାଙ୍କର ସାଧନା ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ। ଏଇ ଜାଗାରେ ସେ ବସୁଥିଲେ, ଉଠୁଥିଲେ, ଏଇଠି ସାଧନା କରୁଥିଲେ। ଏଇ ଯେଉଁ ମୂର୍ତ୍ତି ବା ଯନ୍ତ୍ର ଏଠି ଅଛି, ଏଇଆକୁ ମହାପୁରୁଷ ପୂଜା ଉପାସନା କରୁ। ମାନେ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ ମହାପୁରୁଷଙ୍କ ସମୟରୁ ଏଇ ସେ ନିଜେ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ ଏହାକୁ ସ୍ଥାପନା କରିଥିଲେ। ତେଣୁ ଆପଣମାନେ ଦେଖାଉଛି ଏଠାରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆଜ୍ଞା, ପୁରା ଏ ସ୍ଥାନଟି ଆଜ୍ଞା ପୁରା ଅନନ୍ତଙ୍କର ପୁରା ବାସସ୍ଥାନ ଟୋଟାଲି ଭୀଷ୍ମକୁଣ୍ଡ ନଗର। 100 ଖଣ୍ଡେ ବାହାରିବେ? ହଁ 100 ଖଣ୍ଡେ ବାହାରିବେ। ତାପରେ ଚାରିଆଡ଼େ ରାତି ହେଲେ ଚାରିଆଡ଼େ ବୁଲୁଛନ୍ତି, ଚାରିଆଡ଼େ ବୁଲୁଛନ୍ତି। କିଏ କାହାକୁ କ୍ଷତି କରନ୍ତି କାହିଁକି ରହିପାରନ୍ତିନି? ଯଦି ଯେକୌଣସି ଲୋକ ଏଇ ଜାଗାରେ କୌଣସି ଘରେ ରହିକିରି ରାତିରେ ସେ ଶୋଇଛି କି ବସିଛି ଭଲମନ୍ଦ କରିଛି, ବାହାରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ଶବ୍ଦ, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ସବୁ କଥାବାର୍ତ୍ତା, ସାଧୁସନ୍ଥମାନଙ୍କର ଚଳପ୍ରଚଳ, ଇଏ ସବୁ ଜିନିଷକୁ ସେ ଅନୁଭବ ଘରେ କରିବ। କେହି ଏଠି ରହିପାରିବେନି। ଭୀଷଣ ଗର୍ଜନ ହୁଏ ରାତିରେ, କହନ୍ତି ଭୀଷଣ ଗର୍ଜନ ହେବ। ତାପରେ ଖଣ୍ଡା ନଡ଼େଇ ହେବ, ଗଦାରେ ଗଦାରେ ପିଟା ପିଟା ହେବେ। ଏହି ପ୍ରକାର ସବୁ ଯେଉଁ ଶବ୍ଦ ହେବ, ସେ ଘରେ ଯିଏ ରହିଥିବେ ସେ ଘରୁ ସବୁ ପାଶ ପଳେଇଯିବେ। କେହି ଆଉ ଏଠି ଭୟରେ କେହି ଆସନ୍ତିନି। ଇଏ ଯେଉଁ ଜାଗା ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଏ ଜାଗାରେ ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କର ବିବାହର ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ବେଦୀ ସ୍ଥାପନ କରାଯାଇଥିଲା, ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ରୁକ୍ମିଣୀ ବିବାହ ହେଇଥାନ୍ତେ। କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କର ବିବାହ ନ ହୋଇ ତାଙ୍କୁ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ହରଣ କରିକି ନେଇଗଲେ ବାଟରୁ। ତେଣୁ ଏ ଜାଗାରେ ଆଉ ବିବାହର ହେଇପାରିଲା ନାହିଁ। ତେଣୁ ସେଇ ଯେଉଁ ବେଦୀ ବନ୍ଧା ହେଇଥିଲା, ସେଇ ଜାଗାରେ ମା ଗଡ଼ଦେବୀ କନକ ଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ ଆଣିକି ସ୍ଥାପନ କରାଯାଇଛି। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୋର ଚ୍ୟାନେଲରେ। ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ଏକ ରହସ୍ୟମୟ ସ୍ଥାନରେ ଆସି ପହଞ୍ଚିଥିଲୁ। ଇଏ ହେଉଛି ଆଜ୍ଞା ରହସ୍ୟରେ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ସ୍ଥାନଟି। ଆଜ୍ଞା ଏ ସ୍ଥାନ ଦ୍ୱାପର ଯୁଗର ସ୍ଥାନ। ଆଜ୍ଞା ଏ ହେଉଛି କଟକ ଜିଲ୍ଲା ଅନ୍ତର୍ଗତ ସାଲେପୁର ବ୍ଲକ ସ୍ଥିତ ଏ ହେଉଛି ଭୀଷ୍ମକୁଣ୍ଡୀ ନଗର। ତେଣୁ ଏ ଗ୍ରାମଟିର ନାମ ହେଉଛି ବାଲିଆ, କିନ୍ତୁ ଏ ହେଉଛି ଭୀଷ୍ମକୁଣ୍ଡୀ ନଗର। ଆଜ୍ଞା ଆମର ଟାଙ୍ଗୀ ଚୌଦ୍ୱାର କତୁରୁ ଆରମ୍ଭ କରି କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାର ପଞ୍ଚୁ ପାଣ୍ଡବ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏ ଟୋଟାଲ ଏରିଆକୁ ଭୀଷ୍ମକୁଣ୍ଡୀ ନଗର ଭାବରେ ଲୋକମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି। ଭୀଷ୍ମକ ରାଜା ଏ ଯେଉଁ ନଗର ଅଛି ଭୀଷ୍ମକୁଣ୍ଡୀ ନଗରର, ସିଏ ଥିଲେ ରାଜା। ତେଣୁ ତାଙ୍କର କନ୍ୟା ହେଉଛନ୍ତି ରୁକ୍ମଣୀ। ତେଣୁ ଆମେ ଆସି ପହଞ୍ଚିଥିଲୁ ଏହି ସ୍ଥାନରେ। ଇଏ ହେଉଛି ଭୀଷ୍ମକୁଣ୍ଡୀ ନଗର। ଆଜ୍ଞା ଏକ ରହସ୍ୟମୟ ସ୍ଥାନ, ମାଳିକା ବର୍ଣ୍ଣିତ ପୀଠ। ଆଜ୍ଞା ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ ମହାପୁରୁଷ ଏହି ସ୍ଥାନରେ ଆସିଥିଲେ, ଆସିକି ଭ୍ରମଣ କରିଥିଲେ, ବୁଲିଥିଲେ ଏବଂ ଏଠାରେ ରହିଥିଲେ। ଏ ସ୍ଥାନରେ ଅନେକ କିମ୍ବଦନ୍ତୀ ଅଛି ଆଜ୍ଞା, ଯାହାକି ମାଳିକା ବର୍ଣ୍ଣିତ ପୀଠଟି। ଏଠାରେ ଲୋକମାନେ କହିବା କଥା ଯେ ଅନେକ ସୁନାର ସିନ୍ଦୁକ ଏ ସ୍ଥାନରେ ମାନେ ମାଟି ତଳେ ଗଚ୍ଛିତ ହୋଇକି 10,000 ସିନ୍ଦୁକ ମାଟି ତଳେ ଏ ସ୍ଥାନରେ ପୋତା ହେଇକି ଅଛି। ଆପଣମାନେ ବିଶ୍ୱାସ ନ କରୁଥିଲେ ବି ଏହା ଆଜ୍ଞା ସତ୍ୟ, ମାଳିକାରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି। ତେଣୁ ଏ ସ୍ଥାନଟି ବହୁତ ରହସ୍ୟମୟ ସ୍ଥାନ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟି ଗୋଟି ଏ ସ୍ଥାନ ବିଷୟରେ ତଥ୍ୟ ଦେବୁ, ତେଣୁ ଦେଖେଇବୁ। ତେଣୁ ଏଠାକାର କିଛି ଲୋକ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ସହିତ ଆମେ ବାର୍ତ୍ତାଳାପ କରିବା, ତାଙ୍କୁ ଆମେ ପଚାରିବା ଏ ସ୍ଥାନ ରହସ୍ୟ କ'ଣ ଏବଂ ଏ ସ୍ଥାନରେ ବାସ୍ତବିକ ଇଏ ତ୍ରେତୟା ଯୁଗର ଘଟଣା। ଆଜ୍ଞା ବହୁତ ଲୋକ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଏ ତ୍ରେତୟା ଯୁଗରେ କ'ଣ ଏଇ ସ୍ଥାନରେ କୁଣ୍ଡୀ ନଗର ବା ରୁକ୍ମଣୀ ଏଇ ସ୍ଥାନରେ ଜନ୍ମ ହୋଇଥିଲେ, କିଏ କହୁଛି ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶରେ ଜନ୍ମ ହୋଇଥିଲେ, କିଏ କହୁଛି ବିହାରରେ ଜନ୍ମ ହୋଇଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ବାସ୍ତବିକ ସତ୍ୟ ଆମେ କ'ଣ ଆମେ ଜାଣିନେ। ତେଣୁ ଯାହା ବି ହେଉ, ମାଳିକାରେ ବର୍ଣ୍ଣିତ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ ମହାପୁରୁଷ ଜଣେ ଭଗବାନଙ୍କ ଅଂଶବିଶେଷ ଥିଲେ। ତେଣୁ ସେ ଯାହା ମାଳିକାରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଏ ସ୍ଥାନରେ ବହୁତ କିଛି ପ୍ରମାଣ ବି ମିଳୁଛି। କିନ୍ତୁ ଯଦି ଏ ସତ୍ୟ ନ ହୋଇଥାନ୍ତା ଆଜ୍ଞା, ଏଠାରେ ଭୀଷ୍ମକ ରାଜାଙ୍କର ତାଙ୍କର ନଅରର କିଛି ଭଗ୍ନାବଶେଷ ମାଟି ତଳୁ ଉଦ୍ଧାର କରାଯାଇଛି ଏବଂ ଅନେକ ପ୍ରକାର ଘଟଣା ଏ ସ୍ଥାନରେ ଘଟୁଛି, ଅଲୌକିକ ଜିନିଷ। ଏଠାରେ ଗୋଟେ ବିମ୍ବର ବି ଅଛି ନଦୀରେ, ଯାହାକି ଏ ନଦୀରେ ବାଟ ଫିଟିଛି ଅଲଗା ସ୍ଥାନକୁ ଯିବା ପାଇଁ। ତେଣୁ ମାଟି ତଳେ ଗୋଟିଏ ସୁଡ଼ଙ୍ଗ ଭଳିଆ ଥିଲା ବା ଲୋକମାନେ ବା ରୁକ୍ମଣୀ ଏଇ ସୁଡ଼ଙ୍ଗ ଦେହରେ ଯାଉଥିଲେ। ତେଣୁ ଗୋଟି ଗୋଟି ତଥ୍ୟ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେବୁ। ଚାଲନ୍ତୁ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହୋଇ ରୁହନ୍ତୁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ ସହିତ, ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟି ଗୋଟି ତଥ୍ୟ ଦେଖି। ଆଜ୍ଞା ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇ ଯେଉଁ ବଉଳ ଗଛଟି ଅଛି ଖେଣ୍ଟା ହୋଇଗଲାଣି, ମରିଗଲାଣି ଆଜ୍ଞା। କିନ୍ତୁ ଏଇ ବଉଳ ଗଛ ମୂଳେ, ବକୁଳ ବୃକ୍ଷ ମୂଳେ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ ମହାପୁରୁଷ ଆସି ବସୁଥିଲେ, ଧ୍ୟାନ କରୁଥିଲେ ଏବଂ ତାଙ୍କର ଏଇଠି ରାତିରେ ରହିଥିଲେ କି? ରାତିରେ ମାନେ ଏଠି କିଛି ବହୁତ ଦିନ ରହିଛନ୍ତି ଏ ଜାଗାରେ ଆଶ୍ରମ। ତେଣୁ ଏଠି ଆଜ୍ଞା ସାଧନା କରୁଥିଲେ। ତେଣୁ ଏ ପୀଠରେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଏ ଯେଉଁ ବକୁଳ ଗଛଟି ମରିଗଲାଣି କିନ୍ତୁ ଏ ପୂଜା ପାଉଛି, ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ତା ଦେହରେ ନାଲି କପଡ଼ା ଗୁଡ଼ା ହେଇଛି। ତେଣୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆମେ ଦେଖାଉଛୁ ଚାରିପଟରେ କିଛି ନୂଆ ଗଛ ବି ତା ଦେହରୁ କିଛି ପତ୍ର ବି କଅଁଳି ଆସିଲାଣି। ତେଣୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣମାନେ ତା ଭିତରେ ପୁରା ଖୋଲ ହୋଇଯାଇଛି, ଅନେକ ଦିନର ବକୁଳ ବୃକ୍ଷ ଏ। ତେଣୁ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଭିଜୁଆଲ ମାଧ୍ୟମରେ। ଏଇ ବୃକ୍ଷ ଇଏ ହେଉଛି ଭୀଷ୍ମକୁଣ୍ଡୀ ନଗର। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆମେ ଦେଖାଉଛୁ, ଇଏ ହେଉଛି ସାଲେପୁର, କଟକ ଜିଲ୍ଲା ଅନ୍ତର୍ଗତ ସାଲେପୁର ସ୍ଥିତ ଇଏ ହେଉଛି ଭୀଷ୍ମକୁଣ୍ଡୀ ନଗର, ଚୌକି ବଟ।
तेणु आपण मानू आम देखु यही जो गछटी अच्छी ये हूँ से समय कम से कम 500 550 वर्ष तलर ये बकुल वृक्ष। आज्ञा कौन कहे बकुल जो गछटी बर्तमान पुराणा हो गला भांगी गला मरीगला पाखे छोटिया गछटी उठी से गछर कौन किंवदंती अच्छी ये गछर किंवदंती है कि जिते अछूत महापुरुष एठाक आसीथिले एई चौकी बटकू सी यही गछ मूल साधना आरंभ करथिले। यही जगार से बसुले उठुले ये साधना करुले। किछि दिन ये जगार मठ बांधिकी से रही थे ये चौकी बटवार ना किंतु प्रथम तांकर बसिबा स्थान हूँ ये बौल मूल। ये गछटी बौल गछ कालक्रमे यह नष्ट हो गलानी। एवठू से जुआड़े तांकर एपटे जेपटे जीवासिया भल मंद जुआड़े जाऊे आसिक यही जगार सी आश्रम करते ये विश्राम नौले। ये बट बौल गछटी हूँ तांकर मुख्य स्थान बसिबार बा पोथीपत्र जहाँ भल मंद लेखा पढ़ा करुले यही जगार बसी से करते यही स्थान बसी करुले। ये भी आज्ञा देखु रहस्य परिपूर्ण स्थान टी आज्ञा आपण देखिपे आज्ञा ये जो मंदिर टी भाई कौन यहाँ माने कौन तार रहस्य कौन ये मंदिर भाया जो यही जगार अच्युत महापुरुष तांकर उपासना करुले। ए जगार गोटे सुवर्ण चौकी पोतिकी होकर अच्छी से सुवर्ण चौकी आर ना से अच्युत निजे लिखिं कुंडीकल्प सुवर्ण चौकी पोती होती चौकी बट नाम बोलाई। ये जगार गोटे सुवर्णर चौकी पाताड़ी होकर अच्छा सी भी बाहर कालक्रमे समय रे सी भी पुणी बाहर। तेणु यही जगार अच्युत जो साधना करुले बा जो उपासना करुले बेलर किसी ठाकुरंकर मूर्ति एवं किसी जंत्र एमती सब ये जगार रही एपर्यंत। यही जगार से उद्धार कराई स्थापना कराई कालक्रमे किंतु यही जो मूर्ति बा जंत्र ये अच्छी या महापुरुष पूजा उपासना कर माने अच्युतानंद महापुरुष समय से निजे अच्युतानंद यह स्थापना करते। अच्युतानंद महापुरुष देखो आज्ञा ये जो आप देखुं जंत्र एवं जो प्रतिमाटी अच्छी अच्युतानंद महापुरुष निजे जंत्र एवं प्रतिमा स्थापना करते। देखो आप देखिपे जमी जड़े सन्थ बसचंद एकड़े आ सी अणाक्षर गोटे जंत्र अणाक्षर बागे देखा गोटे देवी मूर्ति अच्छा तेणु अच्युतानंद महापुरुष या स्थापना करते निज स्वहस्त स्थापना करते। ये हूँ भीष्मकुंडी नगर ये हूँ चौकी बट। अच्युतानंद महापुरुष ये जो मंदिरटी अच्छी ये मंदिर भितर निज हस्तरे निर्मित ये जो जंत्रटी एवं प्रतिमा ये स्थापना करथिले। जेतेबेले ये क्षेत्र रे श्री अच्युत महापुरुष थिले आज्ञा से यही क्षेत्र रे किछि दिन रही यही जगार से मालिका शास्त्र किसी लेखा पढ़ा भी करिसेंती। ता भितर से गोटे लिखिसेंती हमर कुंडीकल्प मालिका हिसाब रे गोटे कुंडीकल्प लिखिसेंती। से कुंडीकल्प रे ये कुंडीर विभिन्न विषय से तार सामयिक सूचना तादेह देइछंती एवं सेही से लिखिसेंती यही जगार ही सुवर्ण चौकी पड़ीला। यही जगार सुवर्ण चौकी पोती होकर पाताड़ी होती देखिपे आपण मानक ये स्थान उपर आम चारिपट भ्रमण कर देखा आज्ञा ये मंदिर चारिपटे आम बुलूँ ये जो स्थान आम बर्तमान बुलूँ यारी तले सुवर्ण चौकी गोटे पाताड़ी होती अच्छी तेणु सुनार गोटे चेयर बा चौकी आम कहे सुनार चेयर आरी भितर अच्छी गोटे आश्चर्य विश्वास न होते आज्ञा यह सत्य कण अच्युतानंद महापुरुष केबे हेले तांकर बाणी अन्यथा न हुए हम ना तेणु यहाँ निराट सत्य आज्ञा। तेणु आरी तले ही गोटे सुवर्णर चौकी बा सुनार चौकी गोटे चेयर अच्छी पोती होगी रही। तेणु ये हूँ भीष्मकुंडी नगर जितेबाला थिले भीष्मक राजा से समय घटना बोधे से द्वापर शेष समय कीर्ति ये द्वापरटा जितेबाला जामर कलीटा आरंभ होती से ही समय ये जिनसटा ये रही कली अच्युत आसी द्वापर आसी ना तेणु कली जेहेतु अच्युत आसी से कलीर ये सब किंवदंती कली आरंभ ये सब जिन अच्छी। आज्ञा ये जो यज्ञ मंडप बर्तमान आपड़ देखुं ये यज्ञ मंडप गोटे विशेषत्व हूँ कौन से पूर्वर सेपटे यज्ञ मंडप थिला ये हठात मुक्ति मंडपर निर्देश अनुजाई जड़े मुक्त मंडपर पंडित आसिकी देखिकी कहले यही जगार यज्ञ मंडपटी कर। तेणु आर आड़ दीर्घ माप से निजे तांकर बतई दे गले आंकर उच्चता जेतिकी आउ दीर्घता भी सेतिकी उच्चता 24 हाथ आड़ भी 24 हाथ। तेणु ये यज्ञ मंडपर विशेषत्व एतिकी ये उच्चता भी 24 हाथ
ये आड़ भी 24 हाथ तेणु आपको उत्तम मंडप हिसाब से सी करदेक गले कहले यहाँ जो उत्तम मंडप यही जगार ही यज्ञ मंडप हम तेणुक से प्रभु दयार से सुचारू रूपे केमी कौन है किए जानी कि मंडप हो गला यही वर्ष प्रथम यज्ञ ये कुंडे देखु आज्ञा ये हूँ चौकी बट पीठ भीष्मकुंडी नगर यज्ञ मंडप ये हूँ कटक जिला अंतर्गत सालेपुर अंचल ये हूँ भीष्मकुंडी नगर चौद्वार टांगी चौद्वार ठार आरंभ कर पंचु पांडव पर्यंत एरिया हूँ भीष्मक कुंडी नगर एरिया तेणु ये हूँ आम रुक्मणींकर पिता जी थे भीष्मक राजा तांकरी नगर ये तेणु एठारे आज्ञा अनेक गुप्त तथ्य अच्छी गुप्त रहस्य अच्छी जहाँकि अच्युतानंद महापुरुष तांका मालिकार वर्णना करिसेंती तेणु ये हूँ से भीष्मकुंडी नगर एवं गुप्त स्थान एठारे अनेक गुप्त तथ्य अच्छी अनेक सुना रूपा हीरा नीला जिनस एठारे गच्छित होती माटी तले तेणु ये हूँ से स्थान आज्ञा तेणु आपण मैंने देखिपे ये हूँ भीष्मकुंडी नगर चौकी बट आपण मानकू आमे देखौछु आपण मान देखि पारछु हमर विजुअल माध्यम रे ये होची सही स्थान आज्ञा देखंतु आज्ञा ये होची अनंत शयन मंदिर एठार देखंतु गोटे प्रभु घर अनंत शय मंदिर अच्छी ये जो आपण बट देखुचंती ये बटटी होची चौकी बट ये आज्ञा बहुत पुराना बट आपण मान देखंतु एठारे गोटे बहुत बट मूले गोटे बड़ माटीर हुंकाटी अच्छी माटीर हुंका देखंतु आपण मान देखि पारछु हमर विजुअल माध्यम रे तेणु तेणु एठार सर्प मान तो निश्चय थे फोड़ देखूँ केते फोड़ होती तेणु अनेक फोड़ होती तेणु सर्प निश्चय आधे थे बहुत पुराना हुंका 500 550 वर्ष ये हुंका तेणु ये हूँ चौकी बटर ये हूँ बट वृक्ष तेणु आपण मैंने देखिपे ये हूँ से बट वृक्ष यही बट वृक्ष मूल पंचसखा मैंने आसी बसुले अच्युतानंद महापुरुष आसी बसुले आगु पूजा करुले यही बट वृक्ष मूल साधना करुले बसी तपस्या करुले। अच्छा ये जो पछरे जो बट वृक्ष अच्छी बट वृक्ष मूल जो बड़ गोटे अच्छी आमर हुंकाटे अच्छी अच्छा ये कौन ये रहस्य कौन या विषय कौन मालिकार वर्णना कराई अच्युतानंद जो कुंडीकल्प मालिका लिखिं सी ये कुंडीर बहुत किसी वर्णना कर मालिका मध्यम कौन करना ये जो बट देखुं यही भाया 9टा बट ये क्षेत्र में अच्छी नव बट अच्छी नव मुनि ये जगार अच्छा ये जगार नव मुनिंकर भी सब आश्रम भी एवं सब पाताली होकर अच्छा 9टा मुह अच्छी ये क्षेत्रर ये जगह को आसिया को 9टा बाटे भक्त मैंने आ भितर को आसवे कड़ी शेष कल्कीकर ये जगार आसला गोटे यज्ञ हम कल्की यज्ञ हम जल यज्ञ ये जगार हम जल आहुति दिज्व ये भाया जगह। अच्छा ये कौन आज्ञा से पुराना बट अच्युतानंद महापुरुष समय बट ये पछरे ये बट पछरे अच्छी से वर्षर से पछ हुंकाटा किंतु सेबेकार हुंकाटा बहुत दिन बड़ हो। अच्छा हुंकाटा किंतु बहुत पुराना हुंका आउरी सेपटे हुंका अच्छी देखो हुंकारे तो परिष्कार देखा बहुत फोड़ हुंकार बहुत बहुत अनंत आ भितर सब बास कर बहुत अनंत अच्छा हाँ बहुत अच्छा देखो आपण मानक आम देखु केड़े बड़ बड़ बाट देखो आपण मान देखु आधे देखु केमितिया सब अच्छी परिस्थिति आप निश्चय देखिपे आधे निश्चय सर्प मैंने थे सन्देह ना एठाकार जो लोक मैंने कहते आधे बोझी होती राति एठारे पूरा विचरण करती तेणु ये हूँ से कुंडी नगर चौकी बट तेणु आपण मैंने देखु ये मालिका वर्णित पीठ और मालिका वर्णित स्थान आपण मैंने देखुं मोर विजुअल माध्यम ये हिंदुस्तानी प्रकाश यूट्यूब चैनल माध्यम आप देखुं ये हूँ से पीठ चौकी बट कुंडी नगर ये हूँ चौकी बट तेणु यही बट वृक्ष मूल ये जो अच्छी बर्तमान हुंकाटी यही हुंका बहुत पुराना एवं पंचसखा मैंने ये हुंका पूजा करुले एटारे बसुले साधना करुले ये स्थान आज्ञा अनेक सुनार सिंधुक ये माटी रे पोता होगी रही 10 सहस्र सुनार सिंधुक ये स्थान में पोता होगी अच्छी देखो आज्ञा आपण मानक देखा ये हूँ अनंत शयन मंदिर तेणु ये हूँ प्रभु विष्णुंकर नारायणकर अनंत शयन ये मंदिरटी आज्ञा तेणु ये हूँ चौकी बटर ये मंदिर आपण मैंने देखते आपण मैंने देखिपे ये हूँ कुंडी नगर चौकी बटर ये दृश्य एठार मंदिर अच्छी ये मंदिरटी पुराना न होते भी आज्ञा ये मंदिरटी एठार निर्माण कराई आपण मैंने देखिपे ऊपर भी तांकर नारायणकर नाभिरू ऊपर ब्रह्मदेव अच्छा तेणु जहाँ आप देखुले एठार सब जहाँ गीता भागवत पुराण शास्त्र रे वर्णना करा से मंदिर आज्ञा ये हूँ अनंत शयन मंदिर देखु आज्ञा एठाकार लोक कहया कथा जे एठार अनंतर बासस्थान वास्तविक देखो आपण मैंने देखिपे देखो आज्ञा ये अनेक फोड़ आधार होती सर्पंकर एठार देखो प्रतिमा भी रखा जाइए तेणु अनंत आधे बोझे होती ये हूँ बहुत पुराना हुंका आज्ञा
एठारे आज्ञा कारण ये बिल मझीरे बा बिल पाखे ये स्थानटी अवस्थित चौकीबट कुंडी नगर। तेणु आपण मैंने देखूँ एठारे आज्ञा आम ता पाखक जावाक डर भी लगुच कहीं तेणु आपण मैंने देखा एठार देखो आज्ञा पूरा ये स्थानटी आज्ञा पूरा अनंतर पूरा बासस्थान टोटाल ये भीष्मकुंड नगर देखते एठार भी देख केते फोड़ देखते आपण मैंने देखते बहुत अनेक संख्यार फोड़ आज्ञा। तेणु आपण मैंने देखिपे कौटी किए मुह फणा टेकी रही आम तो कहींपारूँ। तेणु प्रभु आपण समस्त को भले रखु क्या खराब न करूँ कह क्षति न करूँ। तेणु देखूँ एठारे देखूँ अनेक सर्प मैंने एठारे अच्छा आप देखिपे अनेक फोड़ होती। तेणु एठारे आज्ञा अनेक संख्यार अच्छे एठिकार लोक कह कथा ये बाहर शह शह संख्यार बाहर। अच्छा मौसा ये जो हुंकाटी अच्छी कौन आधे सर्प मैंने अच्छा सब बिल बारी जिते सब आसिक रुहती तो 4-5टा हुंका बड़ बड़ हुंका हाँ से सबू थे अच्छा तथापि अनुमान केते 100 खंडे बाहर हाँ 100 खंडे बाहर चारिआडे राति हेले चारिआडे बुलुची चारिआडे बुलुचंती के काउ खेती करती तो किंतु अच्छा एठारे विद्यमान एठारे बहुत दिलर सब जिनिस रही। अच्छा देखो मौसा कहते एठाकार से बासिंदा आज्ञा हुंका चारिआडे एठार आज्ञा देखूँ आपण मैंने देखिपे चारिआडे ये गोटे बेल गछ मूले हुंका अच्छी आज्ञा ये भी पूजा होती। तेणु चारिपटे आज्ञा हुंका एठारे अनंतर बासस्थान ईशानेश्वर महादेव शिव मंदिर देखने एठारे पूजा पाँच प्रभु ईशानेश्वर। तेणु मंदिर बंद अच्छी तेणु आम खाली आपण मानक देखु ये हूँ से ईशानेश्वर शिव मंदिर। तेणु ये हूँ भीष्मकुंडी नगर ये हूँ चौकीबट आपण मैंने देखिपे ये हूँ से मंदिर आज्ञा एठारे प्रभु विराजमान करिसेंती ईशानेश्वर महादेव। तेणु आपण मानक आम देखु ये हूँ ईशानेश्वर महादेव मंदिर। तेणु आप देखिपे मोर विजुआल माध्यम एठार देखूँ आज्ञा ये भीष्मकुंडी नगर विषय कौन कहबी ये नगर ये जो चौकीबट जो जगह अच्छी बर्तमान आप देखुं ये जो जगार आम छिड़ा होइछु ये क्षेत्र में राति रे कौन साधु सन्त रहा बहुत कष्टकर कहीं ना ये क्षेत्रटा हूँ निरोला जगह एवं साधु सन्तर केवल बासस्थान। ये वर्तमान जुगे जो साधु सन्त अच्छा से शक्ति ना ये जगार रहीकि रात्रि यापन करने को जदि कौन कष्ट मष्टे 2 मास मासे कि 8 दिन 4 दिन रही से ऑटोमेटिक एठू पलि जाए कहीं रही पारती जदि जेकोसी लोक ये जगार कौन घरे रहीकि राति से शोची कि बसी भलमंद कर बाहर विभिन्न प्रकार शब्द विभिन्न प्रकार सबू कथबार्ता साधु सन्थ मानकर चल प्रचल ये सब जिनिस को से अनुभव घरे करी से भाई सी क्रिया कर्म धर्म रही ताहले सी ये जगार जी दिन क्रियाकर्म से थी से दिन रही पारथब जिते बड़े से अक्रिया है तापर छाँ को एभली प्रकार शक्ति प्रयोग करेंगे से साधु सन्त मैंने से छाँ को छाड़ी पड़े ये लोक ये जगार तेणु कहीं रहा माने संभव नुह ये जगह पर। अच्छा मौसा जहाँ कहते कौन ये सत्य हाँ हाँ ये सत्य जिते ये रही साधु सन्यासी कई से 3 मास 4 मास वर्षे भितर आउ सब पलैजे कहीं ये रही पारे भीषण गर्जन हुए राति कहती भीषण गर्जन हम तापर खंडा नड़े हम गदारे गदारे पिटा पिटा हे यही प्रकार सब जो शब्द हम से घरे जी रही थे से घर सब मास पलैजे कहीं आउ भय कहीं आसती। अच्छा ये तो घर भी अच्छी रही हाँ घरे रही अच्छा आपण केबे अनुभव करचंदी आपण स्थान रे हाँ अनुभव करचु किंतु जे तो डर माड़े राति रे ओठी केही रुहंती नि आ डर माड़े हां डर माड़े केही साधु संत केही भी रुहंती केही नाही संध्या संध्या हेला परे सब पळे हां सब पळे जिवे राति 8टा 9टा जागे रहइबा आ तो परे सब पळे दिन रे भी ए जगह को विशेष लोक आसु नतले एबे मंदिर फंदिर सब हेलाठू लोक आसिक दिन रे टिके बसा उठा करती। अच्छा एटा कोन सत्य सत्य या सत्य जे एबे सब नुआ घर द्वार हो जाए कहीं दिन में साधु आसिले कौन करेंगे नीति भीति रोषेबास किए कौन करने कले 5-5 लोक आसिले ये मेला मोची भली करके से दिन दिन आज्ञा पड़ जाती राति कहीं रुहते राति बंद बड़ द्वार 8टा है अथय। अच्छा मौसा जो कथा कहले जी खंडा लड़ई गदा लड़ई माने एमती साउंड हे जहाँ फल देवकूट माया है भाई लगे एमती स्थान आज भी होची एबे भी सुधा होची खाली यज्ञ फज्ञ हबार टे बर्तमान टे थम थम हो जाए ना से बसबार ताकत ना स्थान में आज भी राति आज्ञा गदा युद्ध हुए एवं खंडारे लड़ई है आज्ञा शब्द हुए साधु सन्त मैंने एठार जमी चल प्रचल आतजात करुँच से प्रकार शब्द हुए भजन कीर्तन शब्द हुए ये स्थानीय बासिंदा ये कहते जे स्थान वास्तविक रहस्य परिपूर्ण तेणु एठार आज भी होची आज्ञा ये कली जुगरे आज साइंस विज्ञान एत डेभलप कला भी
ये स्थान आज्ञा आज भी कौन साधु सन्थ बा कौन ग्रामवासी एठार राति रहिया साहस करती रुहति भी ना कहीं ना एठार आज्ञा राति शोपारे एठार अजस्र सर्प मान राति आतजात करती कम से कम शह शह संख्यार सर्प आपण देखलु हुंका अनेक अच्छी एत फोड़ जे कहल न सरे पाखरे बिलटी अच्छी बड़ गोटे पाट भाया तेणु तारी पाट पाखरे स्थानटी ये जो चौकी पट तेणु एठार अनेक सर्प मैंने एठार आसी राति आतजात करती तेणु ये स्थान को आप जानते जो सुनार जो माड़ अच्छी सुनार जो सिंधुक ए स्थान में पोती होगी तेणु आपण जानते ये भी एक विज्ञान सम्मत एवं आध्यात्मिक जिनिस जे जोटी सुना गहना थाए गहना घाटी थाए से सर्प मान जगंती निराट सत्य तेणु ये स्थान में सर्प मानकर बहुत संख्या सर्प मान एठार अच्छी तापर एठार आज्ञा कहते एठाकार मौसा कहते स्थायी बासिंदा एठाकार लोक तेणु से कह कथा जे एठारे राति गदा युद्ध हुए एवं खंडा युद्ध हुए साधु सन्त मैंने एठार चल प्रचल करती एवं बहुत प्रकार अद्भुत अद्भुत शब्द हुए एकदम धूम धूम दाम भूस बा शब्द हुए तेणु एठार कहीं रही साहस करती ये बसती राति 8टा 9टा पर्यटन लोक मैंने ये बसती ये कारबार हुंती कथबार्ता हुंती जहाँ जमी हुंती लाइट फाइट सब व्यवस्था अच्छी तापर भी स्थान रही कहीं साहस करते आपण मैंने देखिपे एठारे आज्ञा देखंतु एठारे बासगृह बा एठारे आश्रम करा जाइछि घर भी अच्छी किंतु ये घरे रहंती कहीं ताला पड़ी आपण मैंने देखौछु आमे देखंतु आज्ञा ये घर ताला पड़ी आपण मैंने देखौछु इठारे कहीं रहिया को साहस करंती नाही तेणु एठा स्थायी बासिंदा एठाकार ग्रामवासी मैंने कहते आपण मैंने देखौछि मु देखंतु देखंतु आज्ञा एठारे ताला पड़ी एठारे ताला पड़ी तेणु एठारे कई घर सब अच्छी किंतु एठारे कहीं रहंती नाही एठारे होची अलौकिक शक्ति ये कार्य करुच्ची आपण मैंने देखंतु एठी भी ताला पड़ी एठारे कहीं रहंती नाही तेणु ये हूँ अलौकिक एठारे शक्ति काम करुच्ची एठारे आज्ञा तृतीय जुगर ये स्थान एठू सुड़ंग अच्छी भगवती पाखक रजांकर झील से सुड़ंग बाटे दे आमर तो भगवती एठी कौ जाती जो ग्राम देवती से रजांकर कथा तो तेणु भगवती को दर्शन करिया से जाती केते किलोमीटर एठू प्राय हम 3 किलोमीटर माटी तले सुड़ंग अच्छी जड़े लोक आराम से जाइपर हाँ हाँ अच्छा तांकर कि वंशधर एबे भी अच्छी कि एटी वंशधर तांकर नांती रजांकर कौन सी तार चिन्ह बन ना चिन्ह भिन्न नाई किंतु ये सब प्रमाण सब मिलुची हाँ अच्छा सेठी जो अच्छी आपण जो कहउछन सुडंग से सुडंगटा को जगह रे कहि पेरी सुड़ंगता से पोती हो गलानी लोक कहते आगे पोती हो गलानी अच्छा किंतु सुड अच्छा आमे सुनिलु नई भितर गोटे सेठी पताका मरा है से स्थानटा कोन सेठी सेटा होची छाटकंब सेठी होची रजांकर माने नर माने कटर पहाड़ को जो गईरटा अच्छी से गईर भितर तांकर माने राजप्रसाद अच्छा अच्छा हाँ से नदी नदी भितर राजप्रसाद हाँ नदी भितर अच्छे आगे से पटे आसिक सब स्नान फान करी भितर को जाती देखो आज्ञा ये हूँ माँ कनक दुर्गा मंदिर ये हूँ से भीष्मकुंडी नगर ये हूँ आज्ञा बहुत बड़ यार कहानी एवं बहुत विशेषत्व अच्छी तेणु एठारे आज्ञा यही स्थान में रुक्मणी बहुत बेदी बंधा जाता तेणु आपने देखिए जो रुक्मणी बहुत न हो पारा माँ कनक दुर्गा देखो आप भिजुआल माध्यम माँ कनक दुर्गा एठारे विराजमान करछंती तेणु ये हूँ माँ कनक दुर्गा ये हूँ भीष्मकुंडी नगर माँ कनक दुर्गा देखु एठार देखु कला घोड़े बसुँच जगन्नाथ आपण मैंने देखिपे बड़ अद्भुत प्रकार जिनस जोड़ी धला घोड़े जगन्नाथ बसंत भद्र देखु आप धला घोड़े विजय कर देखो आप देखिपे मोर भिजुआल मध्यम कला ये पूरा व्यतिक्रम स्वतंत्र ये अलग प्रकार जिनस आप देखु मोर भिजुआल मध्यम ये देखु कला धला घोड़ा अलग प्रकार यहाँ देखु बलराम बसुँच धला घोड़े जगन्नाथ बसुँच कला घोड़े माँ कनक दुर्गा बसुँच तेणु ये हूँ भीष्मकुंडी नगर दृश्य अच्छा ये मंदिर रहस्य कौन आज्ञा ये मंदिर आज्ञा ये भीष्म रजांकर होचंती आराध्य देवी गड़ देवी भाव से पूजा पाउचंती यहाँ हूँ भीष्म कुंडीन नगर ये जगार राजा थे भीष्मक भीष्म नुहति भीष्मक भीष्म अलगा भीष्मक अलगा भीष्मक कोल रुक्मिणी जन्म होते ये जो जगह बर्तमान आप देखुं ये जगार रुक्मिणी विवाह घर गोटे वेदी स्थापन करा जो जगार रुक्मिणी विवाह होता किंतु तांकर विवाह न हो श्रीकृष्ण हरण करके गले बाटू तेणु ये जगार आवाहर हो पारा ना तेणु से जो वेदी बंधा होता से जगह माँ गड़देवी कनक दुर्गा को आणिक स्थापन करा तार किंवदंती हूँ यार तेणुक या ना है कनक दुर्गा तेणु आपण देखु वेदी कनक दुर्गा है तेणु आपण देखु जो कहते मौसा जे ये कनक कनक वेदी कनक दुर्गा एठारे माँ बेदी करा माँ एठारे कनक दुर्गा अच्छा तेणु पूजा पाँच माँ
आपण मान देखि पारथिले मोर विजुअल माध्यम रे मंदिरटी ताला पड़ी किंतु आपण मान देखंतु ये होची से कनक दुर्गांकर विग्रह एवं जगन्नाथ बलभद्रंकर एठार देखंतु कल्की अवतार रे पूजा पाउछंती। एही स्थान रे रुक्मणींकर वेदी बंधा जाइथिला किंतु रुक्मणींकर जेतेबेले प्रभु श्रीकृष्ण हरण करनेले एही स्थान रे कनक देवींकर एठी स्थापना करा गला। विष्णु राजा जो सप्त मातृका पूजा करुଥିଲେ ସବୁ गुड़ाक देवीଙ୍କ मूर्ति से शुद्ध सुवर्ण रे गढ़ेइଥିଲେ। तेणु यही भी कनक दुर्गांकर मूर्ति सुवर्णर मूर्ति यही जगार से कालक्रमे पाताली हो ये जो पाताली होती से पुनरुद्धार कर शक्ति कहार ना तेणु सी आपे आपे तांकर सी बाहर ये जगार तेणु से ही जगार ही ये माँ को स्थापन कराए पूजा उपासना करा माँ दुर्गा सुनार मूर्ति किंतु माँ सुनार ये जगार अच्छी सेटा माने जो आम भीष्मक राजा सेटा सी तैयारी करते आज जो आपण कहते जे सुनार अनेक जिनिस माटी तले पोती अच्छी तार से भीष्मक राजा ही सब निर्माण कर भीष्मक राजा सब रखी से गोटे भंडार जिन सब भंडार घर भंडार घर से रही भक्त मान कली शेष बाहर यही जगह लक्षे चुली जलिब ये लक्षे चुली रोषे हम कोटे भक्त आसबे ये जगह को खाइबे चौकी बटरे कनक बेदी रे कोटे होइबे हणा ये परीक्षा हम माँ दुर्गा परीक्षा करेंगे कोटे भक्त ये बणा हे पेजनला ये कुंडी नई पेजनला होकर बहब एते रोषे हम एते भक्त आसबे देखंतु आज्ञा कहूथिले मौसा जे एठार देखंतु जे अनेक भक्त आसबे लक्ष लक्ष कोटी कोटी संख्यार भक्त आसबे एठार रोषेबास हम एवं एठार खियापिया करेंगे एवं अनेक प्रकार एठार किंवदंती अच्छी मालिका वर्णित पीठ आज्ञा ये द्वापर जुगर कुंडी नगर ये हूँ चौकी बट कुंडी नगर आज्ञा एठार कनक दुर्गा मंदिर आपण देखंतु बहुत पुराना ये जुग द्वापर जुगर ये मंदिर आज्ञा आज कालिकार मंदिर नुहे द्वापर जुगर मंदिर आपण मान देखि पार्थे मोर विजुअल माध्यम रे देखंतु आपण मानक आमे तथ्य देहुछु वास्तविक ये होची कुंडी नगर कटक जिला अंतर्गत सालेपुर अंचल ये होची भीष्म कुंडी नगर कनक चौरा बा ये कनक दुर्गा मंदिर देखंतु आज्ञा तेणु ये स्थानटी रहस्यमय स्थान आज्ञा ये द्वापर जुगर ये स्थान एवं द्वापर जुगर ये पीठ तेणु एठारे आज्ञा देखंतु भीष्मक राजांकर ये जो पीठटी आज्ञा देखुचंती एठारे यही स्थान रे आमे जो स्थान रे आज छिड़ा ही अछु माँ कनक दुर्गा मंदिरटी अच्छी यही स्थान रे आमर रुक्मणींकर वेदी स्थापना करा जायथिला यही स्थान रे तेणु यही स्थान रे वेदी स्थापना करा जायथिला जेतेबेले रुक्मणींकर हरण हैला तेणु भीष्मक देखिले एतले रुक्मणी की प्रभु श्रीकृष्ण नहीं गले हरण करी तेणु एठारे वेदी स्थान बदल में माँ कनक दुर्गांकर गोटे विग्रह बा मंदिर सुनार विग्रह एठारे प्रतिष्ठा कले बा एठारे तैयारी करी पूजा करथिले किंतु कालक्रमे से सुनार जो प्रतिमा से माटी तले पाताली हो गला बा माटी तल दबिगला तेणु एठार देखंतु मुगुनी पत्थरर कला गोटे प्रतिमा एठारे स्थापना करा जायछि तेणु ये मालिका वर्णित पीठ अच्युतानंद महापुरुष एवं पंचसखा माने ये स्थान भ्रमण करथिले बहुत पुण्य एवं पवित्र स्थान एठारे राति रे केही रहंती नाही जे एठारे कहिया कथा जे राति रे जे रहिबो स्थान रे शयन करे माँ ताकू खाई दियंती बा माँ ताकू तार बलि नहीं जाती किंतु वास्तविक केते दूर सत्य केते दूर मिथ्या आमे तो कहि परिबो नाही। होची सालेपुर कटक जिला अंतर्गत सालेपुर अंचल ये होची भीष्म कुंडी नगर।